आज हम i20 पेट्रोल और स्विफ्ट पेट्रोल दोनों की क्लच कर रहे हैं। क्या डिफरेंस है, क्या प्राइसेस है, वो देख लेते हैं। और कल जो हमने किया था वो टाटा जेस्ट का किया था पेट्रोल का, और सिलेरियो पेट्रोल करा था। ठीक है, उनका क्लच किया था, उनके प्राइसेस मैंने आपको बता दिए थे। स्विफ्ट में मैनुअल क्लच आता है, हाइड्रोलिक नहीं आता है, वायर वाला सिस्टम होता है। तो उसमें वायर हो गई, प्रेशर प्लेट हो गई, क्लच प्लेट हो गई, फ्लाईव्हील बेरिंग हो गया, और एक क्लच रिलीज बेरिंग हो गया। ये कुछ चीज़ें मिलके 6-6.5 हज़ार में क्लच का, स्विफ्ट का क्लच हो जाता है। ठीक है, अब i20 की बात करते हैं तो i20 का 7,500 में सिर्फ क्लच सेट और बेरिंग पड़ता है विद लेबर, और सिलेंडर अलग से हैं। 7,000 रुपये के सिलेंडर पड़ता है हाइड्रोलिक।